दोस्तों ये कचरा वाली कचरा उठा रही थी, इतने में वो लड़की आती है, वहाँ कचरा फेंक के चली जाती है। तो वह बेचारी लड़की बोलती है वो मैडम दिखाई नहीं देता क्या? तो वो मैडम बोलती है कि अरे चुपचाप अपना काम करो, वहाँ से निकल जाती है और अपने बॉयफ्रेंड के पास पहुंच के वहाँ से बोलती है कि चलो अब। तो वो कहता है चाबी तो वो बोलती है अरे मैं तो कचरा में फेंक आई। तो इतने में वे दौड़ते आते हैं। फिर वह कचरा वाली से बोलते हैं अबे इसमें मेरी चाबी चली गई होती है देख। तो वो बोलती है आप खुद ही देख लो। तो इतने में लड़का बोलता है कि चलो ठीक, तुम्हारी तो ड्रेस खराब ही है तो इसलिए आप ही निकाल देना, तो मुझे क्यों परेशान कर रहे हो? तो वो बोलती है मुझे खामा परेशान कर रहे हो। तभी लड़का बोलता है क्या बोल रही है, एक खींच के दूं? तो इतने में मैम कहती है वो ऐसे नहीं मानेगी, चल मैं बताती हूँ। तो वो उसे कुड़ेर देती है। इतने में मैम बोलती है कि वो रही मेरी चाबी, उसे उठा के दे। तो वो लड़की कहती है हाँ ठीक है ये। वो कहती है अब साफ करके भी। तो वो कहती है आप समझो। इसके बाद वह उसकी ड्रेस में पहुंच के वहां से जाने लगती है। इतने में वह लड़का आता है। इसे देखने से पहले एक वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखें। इतने में वह लड़का कहता है कचरा कुछ फिर से दोबारा से भर के बताओ, वरना मैं वीडियो को वायरल कर दूंगा।